आज हम बनाने जा रहे हैं चारी चिकन विद पनीर। बनाने का तरीका यूँ है, सबसे पहले हम इसमें डालेंगे घी में डालेंगे हम 1.5 से 2 चम्मच वो लहसुन अदरक का पेस्ट। उसको अच्छी तरह से भून लें ताकि इसका कच्चापन दूर हो जाए, और साथ ही हम छीले हुए टमाटर स्लाइस में काट के इसमें ऐड कर देंगे और उसको थोड़ा सा भूनेंगे ताकि वो आसानी से नरम हो जाए और नीचे लगने ना पाए, क्योंकि जो हमारा लहसुन अदरक का पेस्ट है वो नीचे लगने का अंदेशा है। तो हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट के साथ जैसे ही टमाटर को भूनेंगे और टमाटर नरम हो जाएंगे और इसको थोड़ी देर पकाएंगे ताकि ये अच्छी तरह से नरम हो जाए, क्योंकि इन्होंने पानी छोड़ना है और थोड़ा सा पानी छोड़ लेंगे और साथ में नरम भी हो जाएंगे। तो फिर उसके अंदर हम नमक, मिर्च, हल्दी, सूखा धनिया और साथ में अजवाइन, ये सारा कुछ हम इसके अंदर ऐड कर देंगे और उसको अच्छी तरह से भूनेंगे। उस वक्त तक भूनेंगे जब तक मसाला हमारा अच्छी तरह से भून नहीं जाता, उसका कच्चापन जो है वो दूर हो जाए। इसको साथ साथ भूनते जाएंगे और उसके साथ ही हम 1 प्याली दही भी इसके अंदर फेंटा हुआ दही यूज़ करेंगे और इसके अंदर डाल के उसको अच्छी तरह से भूनेंगे और उस वक्त तक भूनेंगे जब तक हमारी ग्रेवी अच्छी तरह से तैयार नहीं हो जाती। इसको अच्छी तरह भूनने के साथ और टमाटर नरम होने तक हम इसको थोड़ा सा भूनेंगे और साथ ही हमारे पास हाफ़ मुर्गी के बराबर चिकन है, वो इसके अंदर हम ऐड कर देंगे और सारा चिकन इसमें शामिल कर दें और उसको अच्छी तरह से भून लें। जैसे ही चिकन को सारे मसाला जात लग जाएंगे और अच्छी तरह भून जाएगा तो उसको हम पकने के लिए रख देंगे, क्योंकि दही ने अपना पानी छोड़ना है और इसी में ही चिकन गलना शुरू हो जाएगा और पकना शुरू हो जाएगा। जब चिकन अच्छी तरह पक जाए तो हमने उसके अंदर ये 4 गोश्त मसाला डाला और हरी मिर्चों को दरमियान से कट लगा दिया और उसके बाद इसके अंदर मसाला भर दिया। जैसे ही हम मसाला भर देंगे सारी मिर्चों के दरमियान अच्छी तरह से सारा मसाला इस तरह से 1 बाय 1 भर देंगे ताकि मसाला अंदर मिर्चों के अंदर अच्छी तरह से रच बस जाए और उसके बाद हम इसको इसके अंदर ऐड कर देंगे और उसको पकने के लिए रख देंगे और उसको एक प्लेट के साथ ढाँप देंगे ताकि हमारा चिकन अच्छी तरह से गल जाए और उसमें पनीर तकरीबन 2 चम्मच पनीर घर का बना हुआ डाल देंगे और हमारा चिकन अचार विद पनीर तैयार है।